सो हेलो गाइज, वंस अगेन वेलकम बैक टू दी चैनल। तो कैसे हैं भाई आप सभी लोग? होप करता हूँ सभी लोग होंगे एकदम बढ़िया। तो गाइज आप लोग देख सकते हैं आज मेरे साथ है भाई यामाहा की R15M मॉन्स्टर एडिशन, और एक जो है बहुत ही स्पेशल चीज़ लगी हुई है भाई, ये देख सकते हैं। पूरा इसमें जो है एक्रा प्रोविक का जो है फ्री फ्लो एग्जॉस्ट लगा हुआ है, और जो इसका स्प्रॉकेट है वो भी चेंज है। एमटी का जो है इसमें स्प्रॉकेट लगा हुआ है। तो भाई मैंने कहा क्यों ना जो है एक व्लॉग इस पर बनाया जाए, और काफ़ी ज़्यादा मतलब बेसी लाउड, मतलब R15 में भाई कोई भी एग्जॉस्ट लगा लो भाई हमेशा अच्छा ही साउंड करती है। तो चलिए इसको राइड करते हैं। इंजन तो आप लोग जानते ही है भाई, बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। लुक्स नो डाउट किलर है सेगमेंट में। चलिए भाई और एग्जॉस्ट आपको मैं एक बार सुना देता हूँ। न्यूट्रल आ जा भाई, ज़बरदस्त। चलिए चलते हैं। और भाई ये जब मैं इसको शिफ्ट कर रहा हूँ ना भाई, तो ये मतलब पटाखे मार रही है। भाई मशीन तो नो डाउट अच्छी है, पोस्चर थोड़ा सा आपको डेडिकेटेड मिलता है, लेकिन इसका पोस्चर भाई फिर भी ठीक है। जो मतलब V3 थी ना, उसका बहुत ज़्यादा एग्रेसिव था भाई। चलिए चलते हैं। भाई रोड इधर का ख़राब है भाई, बहुत ही बुरी तरीके से। तो भाई क्विक शिफ्टर इसका क्या काम करता है भाई, मतलब बटर स्मूथ। ऑटो ब्लिपर भी दे देते ना भाई यामाहा, तो मज़ा आ जाता है। लेकिन 155 सीसी में क्विक शिफ्टर मिल रहा है भाई, यही बहुत बड़ी बात है। और एग्जॉस्ट काफ़ी ज़्यादा लाउड है, मतलब बहुत ज़्यादा लॉन्ग राइड करने के लिए नहीं है भाई। बहुत ज़्यादा लॉन्ग राइड करेंगे तो मतलब कानों में चुभने सी लगेगी। ओ भाई भाई मतलब गाड़ी अपने मन के यहाँ से लहरा रही है इस सड़क पे। तो इसीलिए कहता हूँ भाई, हाईवे देख के, मतलब हाईवे है तो हाईवे और ख़तरनाक रहते हैं भाई। ऐसे उधर का रोड सही है, अभी हम लोग ड्रैग कर रहे थे, लेकिन इधर का तो भाई बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। इसका चलिए एक बार गियर चैलेंज करते देखते हैं। एग्जॉस्ट नोट वोट लगा है तो कितनी जाती है, फर्स्ट गियर ये सब सेकेंड में। तो फर्स्ट पे आ गया हूँ और पीछे बिल्कुल खाली है। चलिए 46 67 91 107। और ये ट्रक अकेले कहाँ ले रहा है साला। ओ भाई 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 भाई, इसको शिफ्ट करने में बहुत मज़ा आ रहा है भाई। जिस हिसाब से पटाखे मार रही है ना ये, भाई रोड बहुत ख़राब है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा जो है पुश नहीं कर रहा हूँ।
भाई मतलब अगर इससे मैं 40-50 किलोमीटर की राइड कर लूँ ना, तो 1 घंटे बाद तक भी जब मैं बाइक बंद करके उतर जाऊँगा तो ये जो आवाज़ है मेरे दिमाग में लड़ता रहेगा। ऐसा इसका साउंड है भाई। और असिस्टेंट स्लीपर क्लच है, तो क्लच बहुत ही ज़्यादा लाइट है भाई। भाई एकदम मतलब ऐसा लग रहा है ना, एक तो फुल शिफ्टर के साथ जब मैं इसको शिफ्ट कर रहा हूँ तो एकदम जैसे लग रहा है म्यूजिक प्ले कर रहा हूँ भाई, ढुन ढुन। ये सुनिए भाई, हाय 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 हाय। बाइक्स की जो आवाज़ है ना भाई, वो क्या ही बोला जाए, एक अलग ही म्यूजिक है हम बाइकर्स के लिए। भाई बहुत ही खराब रोड आ गया है। हाय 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 हाय, क्या म्यूजिक प्ले कर रही है भाई। जबरदस्त, ये देखिए भाई। ओए भाई गाड़ी नाच जा रही है पूरी। इस साइड का तो देखिए भाई, इतने गड्ढे, और जो ये मेन जो रोड देख रहे हैं बीच से जो फटा रहता है ना भाई, अगर उस पर गाड़ी चल गई तो कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। भाई बहुत लाइट वेट है ये तो मैं मानूंगा, और जो इसको फ़िल्टर करना है ट्रैफिक वैफिक में ना भाई बहुत इजी है। ब्रेकिंग तो बहुत सही है। तो बस भाई होप करता हूँ ये छोटा सा व्लॉग जो है आपको पसंद आया हो, इसकी आवाज़ सुन के आपको मज़ा आया हो। तो इस व्लॉग को करते भाई यहीं पे एंड। होप करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। भाई मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में।